Welcome to my channel, and the chapter that we are going to cover today for your revision is The Thief Story. So we already have read the chapter. Now there are two important characters in the chapter, Anil and Hari Singh. Anil is an aspiring writer, that means he writes but he does not have a permanent job of writing, and he is just 25 years old. Hari Singh is a thief, and it's not his real name. He changes his name continuously to fool the police so that the police is not able to catch him and he's not caught at any moment. Apart from that, Hari Singh is very young. He is below 18 years age. What happens is that Anil is found watching a wrestling match, jisko hum kushti ka ek match bolte hain. When Hari Singh sees Anil, he finds Anil very simple, and he feels that it would be very easy to cheat Anil and steal his money. So he goes and talks with Anil and then gives a very familiar smile, which is his USP, that he impresses people with his smile. So he introduces himself and then he asks Anil for work. Anil says that he does not have a permanent job, so he cannot pay him money as salary. But if he would cook for him, then he would be able to give him food. And he can allow him to stay with him. Hari Singh agrees with him. He agrees that, okay, I would cook. But when Hari Singh starts his job, he does not know how to cook. Usse cooking aati hi nahi hai. So Anil teaches him how to cook also. In between, Anil teaches him some words, some sentences to write, because Hari Singh is not educated. So Anil tries to educate him. And whenever Anil sends Hari Singh to buy some things for his kitchen and home outside in the market, then Hari Singh saves around 1 rupee after every outing, and then he enjoys with that 1 rupee. But actually this he never gives that account that he has saved 1 rupee to Anil. And Anil seems to know everything, but he doesn't react to that. One day Anil comes with 600 rupees. 600 rupees. So he keeps the 600 rupees under his mattress or pillow and sleeps. Hari Singh makes a plan that 600 rupees are very good enough. He could live a life of a rich person for a week with this kind of money. But when he goes inside the room of Anil to see what is happening, he sees that Anil is sleeping very peacefully. And then he goes and slides his hand under the pillow to take the money out. And then after that, he rushes or goes very fast to railway station because he wants to catch a train and get away from there. And he reaches the station, but he never buys ticket. So on that day also, he doesn't buy the ticket. So, but when the train comes, which is the last train for the day, he doesn't board the train. He doesn't enter the train because something stops him. So after missing the train, he comes back. It starts raining, and the notes which he has, you know, hidden, or which he has hidden, get wet. Wet matlab geele ho jate. So he finally reaches at Anil's home because he remembers everything, all the good things that Anil has done to him. He teaches him how to read, how to write sentences. So he realizes that stealing like this is not a good idea. But if he becomes an educated person, then he would get respect as well as money. So he goes and slides back the notes again under the pillow of Anil. And when he wakes up in the morning, Anil prepares tea for him and he gives him 50 rupees note and says that now onwards I would give you 50 rupees per month as
I have got permanent job of writing. And the note that he receives is wet. So he understands that Anil has got to know that he has stolen money from him. But Anil does not say anything to him. And this is the story. So students, now I'll explain the story in Hindi. होता क्या है, अनिल और हरी सिंह जो है ये इस कहानी के मुख्य किरदार हैं। इसके अंदर है क्या कि अनिल जो है एक राइटर है, लेकिन उसको परमानेंट जॉब नहीं है लिखने के लिए। तो वो क्या करता है कि वो छोटे मोटे जगह पे कभी कभी लिखता है, उससे जो पैसा कमाता है वो कभी कभी आता है, कभी बिल्कुल ही नहीं आता है पैसा उसके पास। तो एक दिन अनिल जो है मैच देख रहा होता है, हरी सिंह जो होता है वो उसको मिलता है रेसलिंग मैच के दौरान, रेसलिंग मतलब कुश्ती का मैच। और हरी सिंह कौन है, एक चोर ही है, ये हमेशा अपना नाम बदलते रहता है कि जो कि पुलिस इसको कभी पकड़ ना पाए। तो हरी सिंह अनिल को बोलता है कि मुझे कुछ जॉब दे दो, मुझे कुछ काम दे दो। अनिल कहता है कि देखो मेरे पास उतना कुछ नहीं है, बट मैं तुम्हें सैलरी नहीं दे पाऊंगा, अगर तुम मेरे घर कुकिंग करोगे तो मैं तुम्हें खाना दे सकता हूँ, रहने की जगह दे सकता हूँ। हरी सिंह अग्री हो जाता है, क्योंकि हरी सिंह को लगता है अनिल जो है बहुत सीधा साधा आदमी है, इसके घर चोरी करने में उतनी ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो अब होता क्या है कि अनिल जब भी उसे बाहर का सामान लेने के लिए भेजता है तो कुछ पैसे देके भेजता है, लेकिन वो लगभग 1 रुपया बचा के ले आता और अपने पास रख लेता है। अनिल को ये थोड़ा बहुत अंदाजा होता है कि पैसे बच रहे हैं, लेकिन वो अनिल उसको कुछ कहता नहीं है कि चलो मैं सैलरी तो दे नहीं रहा, 1 रुपया बचा रहा था, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक दिन अनिल आता है और बोलता है कि मेरे को एक मैगजीन में लिखने के लिए परमानेंट जॉब मिल गया है और मेरे को 600 रुपये मिले हैं। वो दिखाता है उसको 50-50 रुपये के नोट होते हैं शायद वो, तो वो उनको अपने तकिए के नीचे रख के सो जाता है। हरी सिंह प्लान बनाता है कि यार 600 रुपये तो बहुत है, एक हफ्ते में एक अरब के जो लोग होते हैं अमीर अमीर जो तेल बेचते हैं उन जैसे मैं जिंदगी जी पाऊंगा। तो वो डिसाइड करता है कि चलो अब चोरी करने का सही समय आ गया है। वो चोरी करने के लिए जैसे ही अनिल के कमरे में जाता है तो अनिल सो रहा होता है, उसके चेहरे पे बहुत शांति होती है, वो उसको देख भी रहा होता है, उसको अनिल अच्छा भी लगता है, लेकिन वो अपने काम से भटकना नहीं चाहता। तो वो क्या करता है कि अनिल के तकिए के नीचे हाथ स्लाइड करता है, इंग्लिश में उसको स्लाइड बोलते हैं, जो मैंने आपको क्लास में भी बताया हुआ है कि उसको स्लाइड बोलते हैं, हाथ स्लाइड करके पैसे निकाल लेता है और उसके बाद वो वहां से चल पड़ता है और तेजी तेजी चलते हुए रेलवे स्टेशन की तरफ जाता है, क्योंकि उसको पता है कि वो रात की लास्ट ट्रेन पकड़ सकता है। जब वो स्टेशन पहुंचता है टिकट वो खरीदता नहीं, क्योंकि उसकी आदत ही नहीं टिकट खरीदने की। और वो ये भी डिसाइड करता है कि वो टिकट खरीदने जाएगा तो कोई भी उसके कंडीशन देख के समझ जाएगा कि 600 रुपये कहाँ से आए हैं इसके पास, तो शक पैदा वो करना नहीं चाहता है। अब होता क्या है कि वो रेलवे स्टेशन पहुंचता है, रेल आती है, लेकिन वो रेल में बैठता नहीं है, कुछ है जो उसके अंदर उसको रोक देता है। अब वो क्या है, वो ये है कि अनिल का बिहेवियर बहुत अच्छा होता है उसके साथ, उसे बहुत प्यार से रखता है, उसको लिखना पढ़ना सिखा रहा होता है, उसे अच्छा इंसान बनाने की कोशिश कर रहा होता है। तो वो ये चाहता है अनिल के हरी सिंह कुछ पढ़ लिख जाए और कुछ अच्छा कर जाए। हरी सिंह को ये समझ आता है कि चोरी करके तो मैं थोड़े बहुत पैसे कमाऊंगा, हमेशा खतरा बना रहेगा, लेकिन अगर मैं पढ़ लिख गया तो मैं इससे ज्यादा कमाऊंगा और इज्जत भी रहेगी मेरी। तो वो वापिस जाता है तो बारिश उसको रास्ते में मिलती है, उसको कोई छुपने की जगह नहीं होती है, एक ही जगह होती है जो जानता है, वो अनिल का घर होता है। और इतनी देर में जो अनिल घर पहुंचता है तो उसके नोट जो है 600 रुपये जो उसके पास रखे हैं वो भीग जाते हैं, वो वेट हो जाते हैं, जो नोट्स हैं वो वेट हो जाते हैं। अब वो नोट एज इट इज अनिल के तकिए के नीचे वापिस से स्लाइड करके रख देता है। सुबह जब उठता है तो वो लेट उठता है, अनिल जो है हरी सिंह के लिए चाय बना के लाता है और उसको बोलता है कि ये 50 रुपये लो, अब मैं तुमको 50 रुपये हर महीने दिया करूंगा। तो जब वो नोट पकड़ता है तो वो नोट गीला नोट होता है, यानी वही 600 रुपये में से 50 रुपये का नोट उसको मिला होता है। वो समझ जाता है कि अनिल को पता चल गया कि मैं उसके पैसे बाहर लेके गया था, लेकिन अनिल उसे कुछ कहता नहीं है। फिर वो अनिल को अपनी अगेन प्यारी से स्माइल देता है और सब कुछ सॉर्टेड हो जाता है। तो ये है चैप्टर आपका द थीफ स्टोरी। और इसके अलावा इसके अंदर एक चीज और है, वो ये बोलता है हरी सिंह कि जो लोग अमीर होते हैं या जो लोग चालाक होते हैं उनके पैसे चुराने में बड़ा मजा आता है, लेकिन अनिल बड़ा सीधा साधा सा आदमी है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, केयरलेस टाइप का आदमी उसे बोला गया, लापरवाह। तो ऐसे आदमी से चोरी करने में कोई मजा नहीं है, वो ये बोल रहा होता है। तो ये चैप्टर है बच्चों, होपफुली आपको समझ आया होगा, आप इसको देखिए बार बार और रिविजन कीजिए। थैंक यू सो मच।